अस्सलामुअलैकुम गाइस, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज के वीडियो में हम ये बर्गर चैलेंज करने वाले हैं। पिछली वीडियो में हमने मैक्रोनी चैलेंज किया था। इस वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है। जो जीतेगा उसको ये मिलेगा 500। पिछली वीडियो में 100 रुपीज़ था और जो हारेगा उसको मिलेगी ये है हरी मिर्ची। बहुत मज़ा आने वाला है। सबसे पहले तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करना मत भूलना। अगर मज़ा आए तो फिर शेयर भी कर दें। तो हम शुरू करने लगे हैं वीडियो, रेस शुरू करने लगे हैं। 3, 2, 1 गो। ये होममेड बर्गर है, घर में बनाया है। मजे क्या बहुत। अगली वीडियो में आपको इसकी रेसिपी भी बताएंगे हम कैसे बनाया है। बहुत मजे का, बहुत हेल्दी है। मेरा खत्म होने वाला है। चलो मैं मेरी खानी है मिर्ची। और इसमें तो मिर्ची है। ओह, चीकू का देखो। नहीं, मैंने नहीं खानी मिर्ची। नो, बोले बगैर कौन सा है। और बिस्मिल्लाह। हम ऐसा रहता है अभी हार गया। मैं सेकंड आ गया। मिर्ची खानी पड़ेगी। सबसे पहले तो ये मिर्ची खाओ ना जरा, मजा आएगा। कोल्ड ड्रिंक खत्म कर ली ना। ये लो, ये 500 बाद में देंगे आपको। ये पहले अपनी पनिशमेंट पूरी करो। पूरी खानी, पूरी एक साथ। ये खराब होगी। नहीं खानी पड़ेगी। चलो खाओ। पहले बर्गर खराब हो गया। पहले बर्गर तो मैं बाद में आसानी से खा लूंगा ना। नहीं, मैं खा लूंगा। मैं देखो ना। चलो पूरी एक साथ, जैसे मर्जी खाओ। खानी है, चलो पूरी एक साथ। जल्दी खाओ, जल्दी खाओ। बर्गर में भी मिर्ची थी। वो तो खा गया, इसको तो कुछ हुआ ही नहीं। बड़ी लानी थी यार। अगली वीडियो में बड़ी लाएंगे। कुछ भी नहीं हुआ। कॉलिंग कुछ भी नहीं हुआ। कॉलिंग बज गया आपकी। पी लो पी लो पी लो। ये तो हो गया। तो ये 500 ये जीता है। ये इसके हो गए। बाद में वापस ले लो। थी यार, छोटी सी। तो गाइज आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए तो अल्लाह हाफिज़।